السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم یہاں موجود ہیں جعفر صاحب کی گگ ڈیزائننگ کے لیے. ہم جعفر کے پروفائل پہ پہنچ گئے. اچھا, اب یہاں پر یہ اپنا ٹائٹل بنائیں گے, آئی ول ڈو گرافک ڈیزائننگ I am really I am really good in this. Select graphic and design category, logo design. ٹھیک ہے. اچھا, اب یہاں پر کس طرح کے بناتے ہیں, 3D بناتے ہیں, ورسٹائل بناتے ہیں, اسٹائل کس طرح کا ہوتا ہے لوگوں کا, ان کا 3D اسٹائل ہوتا ہے, ہینڈ ریٹن لوگو ہوتا ہے, یہ اسٹائل یہاں سے لیں گے. ادر بھی آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ لوگوں کے اسٹائل ہیں جو انہوں نے اوپر سلیکٹ کیا ہے. اگر یہ لوگو ڈیزائننگ نہیں لیتے یہاں پر, تو یہاں سے یہ لے سکتے ہیں بزنس کارڈ, بروشر ڈیزائن. اگر یہ بروشر ڈیزائن لیتے ہیں تو نیچے کی کیٹیگری بھی میری ان کی چینج ہو جائے گی. پروموشنل بروشر بناتے ہیں یہ, یا کوئی اور بناتے ہیں, اس حساب سے سلیکٹ کریں گے کیٹیگری بزنس کی. یا اکیڈمک بروشر بناتے ہیں. بروشر آپ کو پتہ ہے ایک نیوز لیٹر ہوتا ہے, جیسے کوئی بیوٹی پارلر وغیرہ کھلا ہوتا ہے تو وہاں پر یہ ہوتا ہے آپ کے پاس کہ وہ اس کا آ رہا ہوتا ہے کہ اوپن ہو گیا ہے, اتنا جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ ہے آپ کے پاس, اور جو ہے یہ ساری چیزیں آپ کو شو ہو رہی ہوتی ہیں اس بروشر کے اندر. بروشر اس طرح کے اسٹائلس میں ہوتا ہے. بروشرس میں پہلے آپ کو دکھا دیتا ہوں. آپ کینوا پہ آ جائیں, اور یہاں ہمیں کچھ چیزیں کینوا سے ہم لوگ ڈاؤن لوڈ بھی کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں ہم لکھتے ہیں لوگو. تو یہ ہمارے پاس کچھ لوگو آ رہے ہیں, لوگو ڈیزائن آ رہے ہیں ہمارے پاس. یہ ہم ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں اور ایک فولڈر میں ڈال لیتے ہیں, کیونکہ یہاں پر ہمیں جو جعفر کی پروفائل بنانی ہے, گگ بنانی ہے, اس کے حوالے سے ہمیں کیٹیگری سلیکٹ کرنی ہوگی بروشر کی. ٹھیک ہے, یا ہم لوگو ڈیزائننگ کر رہے ہیں تو لوگو ہمیں سلیکٹ کرنے ہوں گے. اس کو میں تھوڑا سا نیچے کر دیتا ہوں. canva.com پہ آئے ہوئے, یہاں سے ہم بروشر بھی لکھ سکتے ہیں. اگر بروشر ہمیں کرنے, پہلے بروشر لے لیں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے بروشر کس طرح کے ہوتے ہیں. اس پہ کلک کر لیں, اس طرح کے ہوتے ہیں بروشر, اسے ہم بروشر کہتے ہیں. ٹھیک ہے, جس پہ کوئی انٹروڈکشن دی ہوئی ہوتی ہے اسے بروشر کہتے ہیں. تو اس طرح کے بروشرز ہم بہت سارے ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں, کیونکہ یہی بروشرز بعد میں ان کی مارکیٹنگ کے کام آئیں گے. تو ہم اس کو سیو کر لیتے ہیں, اور یہاں پر ایک فولڈر بنا لیتے ہیں. گگ ڈیٹا, ٹھیک ہے, گگ کے ڈیٹا کا, اور اس میں بہت سارے بروشرز ہم لوگ کیا کر لیں گے, سیو کر لیں گے. لیکن میرے خیال سے یہ امیج کی طرح سیو نہیں ہوا, یہ ویب فائل ہوئی ہے. ہمیں امیج فارم میں چاہیے. تو یہاں آ جائیں آپ, اور اس کو جو ہے آپ پبلش میں کر کے کیا کر لیں, ڈاؤن لوڈ کر لیں پی این جی فائل. ٹھیک ہے, اور پھر اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں. پے نہیں کرنا, آپ نے فری ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اس کو. ہاں نہیں, یہ اس کے پیسے مانگ رہا ہے. ہمیں یہاں سے نہیں مل رہا, پے اینڈ ڈاؤن لوڈ کر رہا ہے, فری میں نہیں آ رہی ہے. چلیں کچھ دوسری لے لیتے ہیں, یاری لے لیتے ہیں, یاری لے لیتے ہیں. پبلش میں جاتے ہیں, ڈاؤن لوڈ میں جاتے ہیں,
पीडीएफ फॉर्म में नहीं चाहिए हमें, जेपीजी स्मॉल साइज में लेते हैं। इसके लिए वो बनाना चाहिए तो एक मिनट रुक जाइए सर, अगर इसके नहीं नहीं अभी और भी तरीके इसको करने की कोशिश कर रहे हैं डाउनलोड, क्योंकि कुछ पिक्चर्स फ्री नहीं होती, हमें कलेक्शन बनाना पड़ेगा ना। नहीं ये नहीं रहा, दूसरी साइड से लेते हैं, और भी साइड है हमारे पास। चले यहाँ से नहीं मिल पा रही है अभी मुझे freepick.com, यहाँ से ब्रोशर्स ले लेते हैं। ये आ गए ब्रोशर्स, इसको हम डाउनलोड करते हैं, फ्री डाउनलोड। तो ये इसकी फाइल डाउनलोड हो रही है एक डेटा के अंदर। ठीक है ये आ गया पोस्टर, ये मैं कलेक्शन बना रहा हूँ पोस्टर के, ब्रोशर के बहुत सारे, क्योंकि मैंने इनके लिए कैटेगरी ली है ब्रोशर लोगों के बजाय। और भी ब्रोशर्स ले लेता हूँ मैं, ये ले लेते हैं। ठीक है इसको यहाँ से क्या कर लेते हैं, फ्री डाउनलोड। राइट इसको यहाँ एक्सट्रैक्ट करते हैं, दो पिक्चर्स हमारे पास आ गई, एक दो ब्रोशर्स आ गए। ये देखें एच डी है, इसमें कोई जो है ना आपका प्रिंट फट नहीं रहा। ठीक है एडिटिंग कैसे करेंगे इसके अंदर एक अलग क्लास में मैं आपको बताऊंगा, अभी फ़िलहाल मैं पिक्चर्स की कलेक्शंस बना रहा हूँ। इसके साथ इसकी सोर्स फाइल भी डाउनलोड हो जाती है, अगर आप लेना चाहें तो वो भी हो जाती है फ्री पिक से। ये लास्ट ले लेते हैं एक और, तीन पिक्चर्स अभी ले लेते हैं। ये इसकी जेपीजी फाइल है और ये इसकी सोर्स फाइल है। ठीक है हम इसकी ले रहे हैं जेपीजी फाइल, इसको हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं और इसको वहीं पर भी एक्सट्रैक्ट करके निकाल सकते हैं। तीन पिक्चर्स हमने ले ली हैं ब्रोशर्स की, जिसमें से ये वाली पिक्चर जो है वो ब्रोशर नहीं, ये वाला दूसरा है। एक सेकेंड रुक जाए, वॉश योर हैंड्स। हाँ नहीं इसके पैसे मांग रहे हैं जी, नहीं मैंने उसको उठा दिया जी, मैं रख लेता हूँ। हेलो सर जी, एक मिनट रुक जाए, इसके पैसे मांग रहा है जो उसके अंदर साइड में थे। चले ठीक है इसमें से कुछ मैंने निकाल लिया, अभी इसके फोल्डर में जाके देखते हैं और उन पिक्चर्स को अलग करते हैं।
ठीक है, ये दो हमारे पास मौजूद है कलेक्शन में, एक ये और एक ये, ठीक है। इन दोनों को हम कंट्रोल दबा के राइट क्लिक करके कट कर लेते हैं, और ये बाकी सबको हम यहाँ पर सिलेक्ट करके बल्कि एक नया फोल्डर बना लेते हैं, ब्रोशर के नाम का। और इसमें इसको पेस्ट कर देते हैं, याली नहीं हो रही, पिक्चर्स वहाँ से यूज़ में मेरे ख्याल से खुली हुई है पिक्चर्स, इस पर ऐसे नहीं कर रहा हूँ, हमने इसका व्यू खोला हुआ है शायद मेरे ख्याल से। No. Oof. वापस आते हैं गिक पे। ये रहा जाफर खान प्रोफाइल, ये रही। तो हमने यहाँ पर किया था आई विल डू ग्राफिक डिज़ाइन, आई एम रियली गुड इन दिस, ठीक है। ब्रोशर डिज़ाइन किया था, प्रमोशनल ब्रोशर लिया है हमने। अब यहाँ पर टैग आएगा आपका, टैग बनता है ग्राफिक, इसका बनेगा ग्राफिक डिज़ाइन, ठीक है। लोगो कस्टम लोगो, ठीक है। पांच टैग बनाने हैं आपने, अप टू फाइव्स करने हैं आपने। और कौन से बना सकते हैं आप इसके अंदर, ब्रोशर डिज़ाइन, इवेंट प्लानिंग, कस्टम डिज़ाइन, कस्टम डिज़ाइन, वन टू थ्री फोर फाइव, पांच हो गए आपके ये, ठीक है। इसको नेक्स्ट करते हैं, सेव एंड कंटिन्यू। तो पहली कैटेगरी किसकी होती है, जो आपके टॉप पे हेडिंग आ रही होती है, जैसे आप फाइबर पे जाएंगे तो टॉप पे एक हेडिंग आ रही होती है इसकी, आई विल वर्क एक्सक्लूसिवली एज अ सीनियर ग्राफिक आर्टिस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिखा है आई विल डू ग्राफिक डिज़ाइनिंग, आई एम रियली गुड इन दिस, ये यही चीज़ है सेम जो इंसाफ के यहाँ पर आ रही है, ठीक है। और इसके बाद इनकी क्वालिटी आ गई गिग के अंदर, ठीक है। अब हम सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, अच्छा लेटर्स आते हैं कुछ, आई विल डू ग्राफिक डिजाइनिंग, आई एम वेरी गुड इन दिस, इसमें दिस टाइटल कंटेन लेटर्स एंड नंबर्स ओनली, तो ये चीज एक्सेप्ट नहीं कर रहा जो हमने ये लगाया है इसके अंदर, आई एम रियली गुड, जस्ट परफेक्ट। तो पुराना वाला आई एम लगा देता हूं, एक मिनट देखता हूं, आई एम रियली गुड ऑफ कर दो ना, ठीक है। उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे, सेव एंड कंटिन्यू। अब हम सेकंड ऑप्शन पे आएंगे, ठीक है, बंद हो गया, सेकंड हो गया आपका। अब सेकंड ऑप्शन आ गया, अब अपने अपने पैकेजेस बनाने, तीन पैकेजेस आपने लेने, नजर नहीं आ रहा सही जी, ठीक है, तीन पैकेजेस आपने बनाने। और अभी मैं सबकी वॉइस जो है म्यूट कर रहा हूँ, म्यूट ऑल, क्योंकि आवाज़ अभी भी मेरे पास आ रही है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, तीन बेसिक पैकेज आपने बनाने हैं, ये डिटेल्स आ रही हैं इसकी, इसकी प्राइस भी सेट करना है अपने आपने, जैसे इन साहब के आ रहे हैं तीन पैकेजेस। पहले बेसिक पैकेज का नाम क्या है,
स्टैंडर्ड टॉप नेच, इसको कॉपी कर लें यहाँ से। फाइबर अकाउंट में आए, बेसिक में आए, पैकेज का नेम क्या है आपके पास, स्टैंडर्ड टॉप नेच, ठीक है। फिर उसके बाद इसकी क्वालिटी क्या है, क्या आप इसकी सोर्स फाइल भी देंगे इसके साथ साथ, जो भी बंदा सेलेक्ट करेगा आपके डिज़ाइन, कंट्रोल वी, ये सारे इसमें आपने पेस्ट कर दिया। फिर उसके बाद आप स्टैंडर्ड पे आए, स्टैंडर्ड पे आने के बाद आपने लिया प्रीमियम टॉप नेच, ये कॉपी किया यहाँ से, ठीक है, और यहाँ टॉप पे पेस्ट कर दिया। उसके बाद जो है आप दोबारा इस बंदे के अकाउंट पे गए जो आपने सैंपल खोला है fiverr.com से, प्रीमियम पे आए, प्रीमियम टॉप नेच ये आपने कॉपी किया, उसके बाद आपने यहाँ पर पेस्ट कर दिया, ठीक है। ये तीन आपके हो गए, अब डिस्क्रिप्शन रह गई है इनकी, तो पहले प्रीमियम की डिस्क्रिप्शन ले लें, कॉपी कर लें यहाँ से कंट्रोल सी, और फिर यहाँ लाके नीचे क्या कर लें, पेस्ट कर लें कंट्रोल वी। अब आप आ जाएं स्टैंडर्ड के अंदर, इसके स्टैंडर्ड पे आ जाएं, स्टैंडर्ड के अंदर जो है ये सोर्स फाइल नहीं दे रहा, सिर्फ कमर्शियल यूज़ के लिए दे रहा है, सोर्स फाइल इसके अंदर इंक्लूड नहीं है स्टैंडर्ड के अंदर, और पहले वाले में भी सोर्स फाइल नहीं होगी, सिर्फ प्रीमियम के अंदर जो है वो सोर्स फाइल होगी आपके पास। सोर्स फाइल वो फाइल होती है कि आप अपनी मर्जी से कोई भी ग्राफिक में एडिटिंग कर सकते हैं, वरना सिर्फ आपको कोई बैनर देगा आपकी मर्ज़ी के मुताबिक बनाएगा, लेकिन आप एडिटिंग नहीं कर सकते। अच्छा, अब आते हैं डिलीवरी टाइम क्या होगी, बेसिक के अंदर डिलीवरी टाइम क्या है, बेसिक के अंदर डिलीवरी टाइम है आपके पास 7 days, 7 days डिलीवरी टाइम है आपके पास, ठीक है। तो यहाँ से आप ले लेंगे, बेसिक के अंदर आप 7 days ले लें, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर आएँ, इसका देखें स्टैंडर्ड में कितने दिन ले रहा है, ये 5 दिन, तो यहाँ पर आ जाएं, यहाँ पर कर दें 5 दिन, ठीक है। अब आप आ जाएं इसके अंदर प्रीमियम के अंदर, इसमें ये ले रहा है 3 दिन, क्योंकि पैसे ज़्यादा ले रहा है तो दिन भी इसको दे रहा है वो 3। रिवीजन कितना करेगा, 1 करेगा। वर्क में आते हैं, यहाँ रिवीजन कितना दिया हुआ है, प्रीमियम में भी 1 है, स्टैंडर्ड में 2 हैं और बेसिक में 1 है। तो यहाँ पर बेसिक में जो है वो हमने 1 लिया है, स्टैंडर्ड में जो है हमने 2 लिए हैं, और प्रीमियम में हमने कितने रिवीजन लिए, कितनी दफ़ा बना के देगा, 3 मरतबा। सर जी हेलो बोलिए, ठीक है। ये हमने मतलब? दूसरी की प्रोफाइल से एग्जांपल ले लेनी है, अगर हमारी समझ में नहीं आ रहा समझाने के लिए कह रहा हूँ, वरना आप नेट से ग्राफिक डिज़ाइनिंग के बारे में गूगल पे सर्च करके निकाल सकते हैं कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग सर्विसेज क्या क्या ऑफर करती है, सर्विसिंग दे रहा है वो, ठीक है। नंबर ऑफ पेजेस कितने बना के देगा, 4 बना के देगा, इसमें कितने बना के देगा, 6 बना के देगा, इसमें कितने बना के देगा, 8 बना के देगा पेजेस ब्रोशर्स के। कस्टम डिज़ाइनिंग है इसके अंदर, इसमें भी कस्टम डिज़ाइनिंग है, यूज़र की मर्ज़ी की बना के देगा, ये भी कस्टम डिज़ाइनिंग है। फोटो एडिटिंग करके देगा इसके अंदर, बिल्कुल करके देगा, इसमें भी करके देगा और इसमें भी करके देगा। प्रिंट रेडी बना के देगा, बिल्कुल ऐसी फाइल बना के देगा जिसका सिर्फ प्रिंट आउट निकालना होगा यूज़र को, जो भी क्लाइंट आएगा इसके पास। सोर्स फाइल जो है वो सिर्फ किस में दे रहा है, वो प्रीमियम के अंदर दे रहा है। अब प्राइस देख लेते हैं, इसने दिए रुपीज़ में 8,331, फिर 12,000 और फिर 29,000। तो यहाँ इसमें डॉलर के अंदर आ रहे हैं, तो कम से कम $5 हम देते हैं, $15 यहाँ पर हम देते हैं, $35 और यहाँ पर हम देते हैं $50, $40, $45, $50, ठीक है। एक्सक्यूज मी सर, मेरा एक सवाल है। जी जी बोलिए। जी सर मैं कहेंगे ये बेसिक में तो कुछ भी नहीं दे रहा, जरा आप चेक कीजिएगा। ये बंदा बेसिक में जी जी हाँ सॉरी मैं देखना भूल गया था, बेसिक में कुछ भी नहीं दे रहा है ये।
जी लेकिन हाँ ये बात तो सही है, बेसिक में कुछ देंगे तो फिर जाहिर बात है वो आएगा नहीं, तो बेसिक में तो वो कुछ भी नहीं दे रहा। यानी ये प्रिंट रेडी भी नहीं दे रहा, ये फोटो एडिटिंग भी नहीं दे रहा, कस्टम ग्राफिक डिज़ाइन भी दे रहा। थैंक यू, मैंने इस पे गौर नहीं किया था, माय प्लेजर थैंक यू वेरी मच। ठीक जी, माय है, प्लेजर। तो ये हमने ले ली सारी चीज़ें। कोई एडिशनल आपके पास है, कोई कस्टम ग्राफिक एडिशनल चीज़ आप देना चाहते हैं तो वो आप दे सकते हैं, उस पर आपको टिक लगाना होगा। इसको आप बाद में भी गिग को एडिट कर सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं। गिग में जाके सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। अब आपने डिस्क्रिप्शन देनी है, ब्रीफली डिस्क्राइब करना है अपना गिग। ये बहुत लंबा होता है, जैसे इस बंदे ने डिफाइन किया हुआ है अपना अबाउट गिग, इसने इतना डिफाइन नहीं किया हुआ। इसने ये ले कौन से लेवल का सेलर है ये भी पता नहीं चला। एक मिनट लिखते हैं, इसके रिव्यूज चेक करते हैं। ये रहे यूनाइटेड स्टेट, ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड स्टेट, ठीक है, रिव्यूज़ के अच्छे हैं। और इसने ये सारे पोस्टर्स डाले हुए हैं इसके अंदर। ये आप कैनवा से डाउनलोड करके अभी अपनी गैलरी में डालेंगे। ये सारे इसने यहाँ पर पोस्टर डाले हुए जिनको देख के लोगों ने इसको सेलेक्ट किया है। सैंपल कहीं से भी डाउनलोड करके जो ग्राफिक साइट्स मैंने आपको दी हैं वहाँ से ये अपलोड करेगा। अभी गिग में एक ऑप्शन आएगा जिसमें इसके बाद आपने पिक्चर्स डालनी होगी, अपनी वीडियो डालनी होगी, ठीक है। ये सारे देख लें इसने डाले हुए, इस तरह आपको भी डालना होगा। अभी इसके बाद वाले स्टेप में ये करना, अभी इसके गिग के बारे में बताया। इमेज फॉर्मेट यहाँ दिया हुआ है इसने, इसको हम चाहें तो पूरा कॉपी कर सकते हैं। अबाउट दिस गिग, ठीक है, इसको कॉपी कर लें और यहाँ आ जाएं। ठीक है, फ्लायर, पोस्टर, इसमें और किसी का भी ले लेते हैं हम साथ में जिसने अच्छा लिखा हो गिग के बारे में। ग्राफिक एंड डिजाइन पे दोबारा क्लिक करते हैं। ग्राफिक डिजाइनिंग क्या वो शेप और दिख रहा लगा ना, गिग का डेटा लगा है इंट्रोडक्शन देना कि मैं क्या-क्या कर सकता हूं। हां उसकी शिरागल है, आई विल अरसलान, ये पाकिस्तानी बंदा है अरसलान कबीर, 834 रुपए में दे रहा है ये हाई रेजोल्यूशन। और यूके के लोगों ने इससे भी परचेस किया है, इसके प्राइस कम है। अबाउट दिस किक, हेलो एंड वेलकम, टी शर्ट डिज़ाइन वगैरह करके देता ही है। तो ये भी हम इसके अंदर लिख सकते हैं, ये पूरा आ जाएगा इसके अंदर। ये टी शर्ट डिज़ाइन कर रहा है, ठीक है, किसी का इसने अपने सारी चीज़ें लिखी हैं जो इसने बेसिक स्टैंडर्ड में लिखी हैं। ये देखें आप, बेसिक पैक, स्टैंडर्ड पैक, ये सारी चीज़ें उसके अंदर आ रही हैं। आप चाहें तो ये डेटा जो आपने यहाँ दिया है वो कॉपी करके वहाँ भी बना सकते हैं, टाइप करके वर्ड के अंदर थोड़ा अच्छा बनाने के लिए। ये टी शर्ट डिज़ाइन करके दे रहा है, इसको बैक करते हैं। ये इसकी डिस्क्रिप्शन आ रही है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन के बाद क्या होता है, अबाउट द सेलर, सेलर के बारे में आता है। ये शुरू में आना था हाय अबाउट द सेलर, जो हमने शुरू में जाफर के बारे में डाला है। ये 2500 रुपये ले रहा है, कम पैसे ले रहा है, 1600 रुपये, 2500 रुपये ले रहा है। तो आप इस तरह से अपनी डिज़ाइन कर सकते हैं। इसमें सारे वो फॉर्मेट लिखे हैं और इससे बताया बेसिक पेक में क्या दे रहा है, स्टैंडर्ड में क्या दे रहा है। अबाउट दिस गिग के बारे में डिटेल में यहाँ पर भी लिखा जाता है, ठीक है जी।
यहाँ से दूसरा लेते हैं, इसको बंद कर देते हैं। ओ शिट, मैंने क्रिएटिंग, हाँ ये सही, ठीक है ओके। दूसरा एक और लेते हैं, हाइब्रिड डिज़ाइन ग्राफिक फोटो डिज़ाइन, इसका लेते हैं। आई विल डू ग्राफिक फोटो डिज़ाइन, ठीक है। यहाँ भी इसने पोस्टर लेके मुख्तलिफ साइटों से डाले हैं, ये भी उतने पैसे ले रहा है, 834 रुपये अबाउट दिस गिग। दो हज़ार 17 से ये, इसके रिव्यू देखते हैं, अबाउट सेलर रिव्यूज। ग्रेट फास्ट डिलीवरी, इससे भी लोगों ने परचेज़ किए हैं, तो यहाँ से ले लें, इसको कॉपी कर लेते हैं, मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। इसको कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल सी, और इसको यहाँ से हटाते हैं, ये इतना ख़ास नहीं है। आप अपने पैकेज के बारे में भी बता सकते हैं, ठीक है। आप सेव एंड कंटिन्यू करते हैं, आपको बायर से क्या चाहिए, मतलब क्या चीज आपको रिक्वायर्ड है बायर से, ये चीज भी देख लें आप कैसे करेंगे। इसके अंदर बायर से आपको क्या चीज चाहिए, बायर की क्या क्या रिक्वायरमेंट चाहिए आपको, यहाँ लिख के कर दें, या तो सर लिख दें नकद पैसा चाहिए। टेल मी अबाउट योर रिक्वायरमेंट ऑफ ग्राफिक, डिजाइनिंग ग्राफिक डिजाइनिंग, आई विल I will do all type of graphic work. I will do all types of graphics work. Oh, game बढ़ाओ, क्लास बढ़ाओ, file and give you really गुड दखर से सर्विसेज। जी पापा था, 10 मिनट रह गए, मुझे अभी पिक्चरें भी डालनी है गिग के अंदर, ठीक है। ऐड कर देते हैं इसको, ये ऐड हो गया। अब गैलरी पे आएंगे, अब हमें गैलरी बनानी है, क्या क्या बेचना है, जैसे इन लोगों ने पोस्टर डाले हुए थे, ड्रॉप अप फोटो, गिग के लिए फोटो चाहिए आपको, वीडियो चाहिए, पीडीएफ चाहिए, आप पोस्टर जमा करने हैं हमने, हो जाए ग्राफिक की कोई साइट्स हैं तो वो बता दो उधर, और उसके अलावा इसमें से मैंने कुछ ब्रोशर निकाले लेकिन मिक्सअप हो गया है, फ्री पिक से बाकी एंडिंग पोर्शन आ गया हमारा, एक्स्ट्रा टैब में बंद कर रहा हूँ, ये मेरे काम का है अभी, ये मेरे काम का नहीं है, मुझे पोस्टर जमा करने हैं, ये भी मेरे काम का नहीं है। अब हमें पोस्टर चाहिए, मैंने कुछ ग्राफिक साइट शो की थी व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर, दोबारा शेयर कर सकते हैं मुझसे। यस सर, ठीक है, कुछ वो दोबारा लिंक शेयर कर देंगे इसके ऊपर जहाँ से पोस्टर डाउनलोड करने हैं हमें, दोबारा फ्री पिक पे डालते हैं जाते हैं, और मैंने साइट से जो शेयर की थी आपसे, स्टॉक जमा करना है हमने, ठीक है सही है। थैंक यू, थैंक यू लाइका, स्टॉक फ्री इमेजेस,
अब मुझे बहुत सारे इमेजेस चाहिए, इस पे साइन अप करना पड़ेगा मुझे। ब्रोशर्स डाउनलोड कर लेते हैं। ईमेल एड्रेस मांग रहा है हमारा HIS.Jaffer। ओह शिट। अच्छा भाई, अच्छा एक मिनट हो गया, कट करते हैं इसको, दोबारा करते हैं HIS.Jaffer@gmail.com। ठीक है, तो सेव कर लेते हैं यहाँ पर। अब इसको डाउनलोड करते हैं। माशाल्लाह पैसे मांग रहे हैं या तो फ्री डाउनलोड यहाँ नहीं आ रहा। चले अगली ट्राई करते हैं। ये कहते हैं आप स्लैश पे जाते हैं, आप स्लैश से लेते हैं कलेक्शन। ब्राउशर्स यहाँ तो मुझे कुछ नहीं मिला। वॉलपेपर है, फ्री पिक से लेता हूँ मैं। लोगो के लिए हम जाते हैं माई डॉक्यूमेंट में और एक नया फोल्डर बनाते हैं यहाँ पर लोगोस के नाम पर, और ये सारी फाइलें इसी में डाल लेंगे। एक आ गया लोगों के नाम का, ये बैक करते हैं। दोबारा फ्री पिक पे आते हैं। अब यहाँ लिखते हैं ब्रोशर 3D। अब स्टॉक के नहीं चाहिए हमें, कलेक्शन में तो चाहिए। कोरोना कहाँ से आ गया यार।
ब्रोशर्स सर आवाज नहीं आ रही। हाँ मैं एक मिनट वो आइकॉन्स डाउनलोड कर रहा हूँ, ज़रा सबर कर जाए ज़रा सा। ये कलेक्शन में बना रहा हूँ, बस तीन पिक्चर्स में ले रहा हूँ क्योंकि टाइम ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि टाइम में कम रह गए। ये तीन मेरे लिए काफ़ी हैं, अब मैं इसको यहीं से एक्सट्रैक्ट कर लूँगा। जैसे ये फाइलें मुझे दी हुई हैं, इसमें क्लिक करता हूँ, इसमें से मुझे पिक्चर चाहिए, इसको मैं कर देता हूँ एक्सट्रैक्ट स्पेसिफिक फोल्डर। सर ये एक्सट्रैक्ट का, सर ये एक्सट्रैक्ट का क्या मतलब होता है? एक्सट्रैक्ट का मतलब ये होता है जो जिप फाइल दी हुई ना, सारी जिप फाइल में किताबों की शक्ल में आई है, इनमें से मुझे पिक्चर फाइल चाहिए। सोर्स फाइल अभी मैं नहीं डालूंगा वहाँ पर, सिर्फ पिक्चर फाइल डालूंगा। तो इसको करूंगा भाई एक्सट्रैक्ट, यहाँ करूंगा तो मसला होगा, यहाँ खोलूंगा पहले इसको, सिर्फ पिक्चर लूंगा, ये रही पिक्चर, ये इसकी सोर्स फाइल है ऊपर वाली, नीचे वाली जेपीजी फाइल है। सोर्स फाइल में आप एडिटिंग कर सकते हैं, अभी आप इसमें नहीं करेंगे, आप इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे। सिर्फ इस फाइल को सिलेक्ट करके आप बाहर लेके आएंगे, अब आप इसको देखेंगे खुली नहीं खुली, खुल गई है, ठीक है, एक फाइल आ गई। आप इसमें से ले लें, इसको पहले ओपन करें, यहाँ देखें ये मेन फाइल दी हुई ईपीएस एडिटिंग फाइल है, सोर्स फाइल होती है ईपीएस। अभी हम उसमें नहीं जा रहे, हमें कलेक्शन बनाना है पिक्चर्स का अपने, उसमें डालने के लिए। तो अब यहाँ से हम इसको करते हैं एक्सट्रैक्ट विदाउट कन्फर्मेशन। ये दूसरी पिक्चर हमारे पास आ गई, दो पिक्चर्स हमें डाउनलोड कर ली, दो आ गई हमारे पास। ये अब यहाँ पर आते हैं, इसको ओपन करते हैं, यहाँ से पिक्चर लेते हैं, ये पिक्चर है हमारे पास, ठीक है, तीन तीसरी पिक्चर्स आ गई हमारे पास। नहीं ये तो हमने वही डाउनलोड कर ली मेरे ख्याल से, ये वाली चेक करते हैं, हाँ ये आ गई, तीन पिक्चर्स आ गई। अब वापस अपनी प्रोफाइल पर आते हैं, यहाँ पर इसको मिनिमाइज़ करते हैं, दूसरे क्रोम पर आते हैं और यहाँ फाइबर पे आते हैं। यहाँ हमें ड्रॉप करनी है अपनी पिक्चर्स डालनी है, गिग की फ़ोटो डालनी है, ब्राउज पे क्लिक करते हैं, डॉक्यूमेंट्स में आते हैं, यहाँ पर हमने लोगों के नाम का एक फोल्डर बनाया हुआ है, वहाँ ये पिक्चर्स मौजूद हैं तीनों। मेरे ख्याल से मीटिंग का टाइम ख़त्म हो गया, दोबारा स्टार्ट करना पड़ेगी। और इस पर क्लिक करते हैं, इन तीनों को सिलेक्ट करते हैं, सेलेक्ट करके ओपन करते हैं, ठीक है। ठीक है जी, अब यहाँ पर हमने तीन अपलोड कर ली हैं, तीन पिक्चर्स हमारे पास गिग में आ गए। इस तरह हम और भी पिक्चर्स यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम अपनी गिग के अंदर वीडियो भी डाल सकते हैं और पीडीएफ फाइल्स भी डाल सकते हैं। तो ये हमारा स्क्रीन शेयर कर ले, जी स्क्रीन शेयर कर लेता हूँ, एक मिनट रुकें। अच्छा जी, मीटिंग कॉन्टैक्ट,
एक मिनट रुक जाइए, स्क्रीन शेयर कर लेते। ओके अब आ गई स्क्रीन आपके पास, स्क्रीन आ गई है, साउंड आ रहा है मेरा? जी आ गई है। ठीक है, आ रहा है। इसी तरह एनिमेटेड वीडियो भी बनाएंगे, वो यहाँ डालेंगे अपनी, जिस तरह लोगों ने डाली हुई है, और पीडीएफ भी आप बना बना के डाल सकते हैं, अपना काम दिखा सकते हैं लोगों को, जैसे उनकी गैलरी में आ रही थी। तो इसमें जो है आपने तीन डाली हैं, आप और भी डाल सकते हैं पिक्चर्स। ठीक है, ये यहाँ पर बता भी रहा है कि फ़ोटोज़ जो है इतने पिक्सल की होना चाहिए, तो ऑलरेडी ये हैं, आपने डाल दी है, इसके अंदर पहला काम कंप्लीट कर लिया है। ये ऊपर से आपका जो रिक्वायरमेंट है वो भी कंप्लीट कर ली है आपने, ये सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली, इसके अंदर आखिरी चीज़ रह गई है, इसको आप कंटिन्यू करेंगे और उसके बाद इसको पब्लिश करेंगे। ठीक है, सेव करेंगे इसको। अब आपके ऑलमोस्ट देयर, अब आपकी गिग जो है वो क्या हो जाएगी, पब्लिश हो जाएगी, पब्लिश गिग करेंगे इसको। ठीक है, इसको आप अपने फेसबुक, ट्विटर और लिंक्डइन पे शेयर कर सकते हैं, इस गिग को पब्लिश हो गई है गिग ये, और डन पे क्लिक करेंगे। तो गिग आपकी बन गई है और ये एक्टिव भी हो गई, यहाँ पर एक्टिव लिखा हुआ भी आ रहा है, ये आपकी गिग आ रही है यहाँ पर और ये एक्टिव हो चुकी है। ठीक है, गिग आपकी एक्टिव हो चुकी है। अब यहाँ पर आके आप और चीज़ें सीख सकते हैं कि प्रमोट किस तरह करना है अपने गिग को आपने, तो यहाँ पर ये दिया हुआ है प्रमोट किस तरह करना है, ये आपको तरीक़ेकार बताएगा। इस चीज़ को हम आगे कंटिन्यू करेंगे, इसी गिग को आगे प्रमोट कैसे करना है और सही कैसे करना है, ताकि आपकी सेलिंग कैसे होनी है। इसके अलावा लर्निंग कोर्सेज यहाँ पर दिए हुए ऑनलाइन, फाइबर पे किस तरह मार्केटिंग को और अच्छा करना है, आप इसमें बाद में एडिटिंग किस तरह कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ दी हुई हैं। प्रमोट योर गिग मोर के ऑप्शन में जाके आपको मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर आपका कॉन्टैक्ट भी आ रहा होगा, प्रमोट कैसे कर सकते हैं अपनी गिग को, आप इस ऑप्शन में जाके आप अपनी प्रोफाइल भी शेयर कर सकते हैं फेसबुक, ट्विटर और लिंक्डइन पे। ये आप इसको यहाँ कॉपी भी कर सकते हैं कंट्रोल सी करके, और अपने व्हाट्सएप में अपने दोस्तों को भी आप जाके पेस्ट कर सकते हैं, आप इसको अपने दोस्तों के पास भी पेस्ट कर सकते हैं और फेसबुक पेज पर भी अपने शेयर कर सकते हैं इसको। ठीक है, कंट्रोल वी कर सकते हैं, दोबारा डालेंगे तो ये जाफर की प्रोफाइल गिग बन चुकी है। अब इसमें जो आगे आता है एनालिटिक्स पे आएंगे, तो ये आपको बताएगा कि इसमें कितने स्टेप्स होते हैं सिस्टम को समझने के लिए। वीडियो भी दी हुई है आपको, ये आप देख लीजिएगा जब अपनी गिग बनाएंगे। यहाँ ये बता रहा है कोई पैसे नहीं कमाए इन्होंने, पहला इनका ये अभी पहले लेवल पे, लेवल वन पे आएंगे, फिर लेवल टू पे आएंगे, फिर टॉप रेटेड होंगे, ये तीन लेवल हैं ये, बाकी ऑप्शन अभी इन्होंने पूरे करने हैं, तो फिर इसके बाद ये ऊपर आ सकते हैं। ठीक है, ये आपको पता चलता है एनालिटिक्स में डाल के, गिग कितनी है, ये आपको गिग दे रहा है, एक और नई गिग बनानी है आपने, कोई और चीज़ बेचनी है, तो फिर आप उसी तरीके से बनाएंगे, हम अगली क्लास में सीखेंगे, और अर्निंग कैसे बनानी है ये भी हम अगली क्लास में सीखेंगे इसके अंदर। ये आ रहा है बैंक ट्रांसफ़र, अभी आपके पास कोई पैसे नहीं आए तो बैंक का आप कहाँ ट्रांसफ़र करेंगे, पेपाल पर आप नहीं कर सकते। ठीक है, पैसे जो आपके पास यहाँ पर आएंगे वो ट्रांसफ़र कैसे करने हैं ये अगले स्टेप में मैं आपको सिखाऊंगा। कुछ वीडियोस भी हैं जो शेयर किए जाएगी, जब आप पैसे कमा लेंगे तो ट्रांसफ़र कैसे होंगे, पहले तो आपने ऑर्डर्स वगैरह ले लें। ठीक है, अभी कोई ऑर्डर भी नहीं आया, आपके डैशबोर्ड बिल्कुल खाली है। गिग आपकी एक बनी हुई है, ये गिग बनी है जाफ़र खान। ठीक है, कोई पैसे नहीं है अभी जाफ़र खान के पास, तो आज इसको यहीं एंड करते हैं क्लास को, इशा की नमाज का टाइम भी हो गया, आ जाएंगे, लेकिन उसके लिए वो स्ट्रेटजी बनाना पड़ेगी। इसमें मोर में जाके आप लर्निंग वीडियो ज़रूर देखें, ऑनलाइन कोर्सेज इनकी तरफ से फ्री दिए हुए हैं आपको सिखाने के लिए कैसे और बेहतर कर सकते हैं आप। ठीक है, आज की क्लास यहीं पर एंड हो गई, थैंक यू वेरी मच। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी, आप डाउनलोड करते हैं जो ये आप सिखा रहे हैं, इसकी वीडियो रिकॉर्ड करते हैं ना, जी कहाँ पर आप सेंड कर रहे हैं?
मैंने कल भी एक वीडियो शेयर की थी यूट्यूब के ऊपर, उस्मानीस अकेडमी के नाम से यूट्यूब पे सर्च कर लें, वहाँ आपको वीडियोस मिल जाएंगी। सर किस नाम से? उस्मानीस अकेडमी, मैं ये लिख के दिखाया था यहाँ पर, एक मिनट रुक जाए, सर आप, एक मिनट रुक जाए, मैं खोल के दिखा रहा हूँ, खोल के दिखा पर्सनल रहा हूँ, खोल के दिखा रहा हूँ, सबर सबर, ये मैंने यूट्यूब खोला है, अब मैंने यहाँ पर लिखा है उस्मानीस अकेडमी, देखें ये आ रहा है जी सर, इस पर क्लिक करें, ये देखें ये पहले आ रही है, हाँ ये वो उस वाले दिन की क्लास है जो मैंने अपलोड की है। क्या मतलब इंटरनेट होना लाजमी है इसके लिए? आप बोले नेटवर्क होना लाजमी है, नेट से कनेक्टेड होंगे तो वो ऑनलाइन होंगे ना, तो इसको सब्सक्राइब कर पूरा पढ़ लीजिएगा, लाजमी नहीं है, इंस्टॉल हो जाएगी उसके अंदर, ठीक है। अभी मैं वीडियो सारी इस पर अपलोड कर दूंगा रात तक, जो मैंने कल की क्लास की भी और आज की क्लास की भी है कट करके, तो आप लोग उसको देख लीजिएगा, सब्सक्राइब कर दें इस चैनल को, आगे आपको खुद ही मैसेज आ जाएगा। आपको ऑनलाइन लगने के लिए कौन सी चीज होती है? आपको नेटवर्क होता है ना, आपकी आईपी होती है, ऑनलाइन ऑटो फ्रेश का मतलब हर वक्त क्या रहेगा, रिफ्रेश करता रहेगा खुद ही, ऑटो रिफ्रेश का मतलब खुद ही, ठीक है। गेटिंग द पॉइंट को तो लगने ना पा गया है सर जी, इसके लिए बोले सर, ये जो अभी आपने जो वीडियो बनाई है सर, इसको अभी अभी अगर आप व्हाट्सएप पे ग्रुप में शेयर कर दे तो ज्यादा बेहतर होगा। इसकी लेंथ ज्यादा होगी 47 मिनट की, इसको कट करना पड़ेगा थोड़ा सा।